तो फ्रेंड्स देखिए, मैं आज आपके सामने ये हेलीकॉप्टर को अनबॉक्सिंग करके बताने वाला हूँ। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अब मैं इस वीडियो को अनबॉक्स करता हूँ हेलीकॉप्टर को। ये इजी कंट्रोल एलसीडी मिनी हेलीकॉप्टर इसका नाम है। बताने वाला हूँ इसमें बैटरी डालना पड़ेगा। बैटरी नहीं है, रिमोट के अंदर बैटरी डालना पड़ेगा। ये इसका चार्जर ये बैटरी डाल इसके अंदर बैटरी डाल दी। चालू चालू है। इसमें कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से इसकी नीचे वाली पंख चल रही है, ऊपर वाली नहीं चल रही है। ये देखिए यहाँ पे फास्ट और स्लो। देखिए